पैनकेक स्वैप में लिक्विडिटी कैसे प्रोवाइड करें। ट्रस्ट वॉलेट ओपन करें। नीचे डी एप्स में क्लिक करें। उसके बाद पैनकेक स्वैप पर क्लिक करें। उसके बाद आप कनेक्ट वॉलेट पर क्लिक करके अपना ट्रस्ट वॉलेट कनेक्ट करें। आपका वॉलेट कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऊपर आपको 2 ऑप्शन दिख रहे हैं, एक्सचेंज और लिक्विडिटी। लिक्विडिटी पर क्लिक करें। उसके बाद ऐड लिक्विडिटी पर क्लिक करें। उसके बाद आप ऊपर BNB सेलेक्ट कर लें। नीचे आप DGT टोकन ऐड करें। इसके लिए आपको DGT का कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस पेस्ट करना होगा। उसके बाद आपको DGT टोकन शो हो जाएगा। इंपोर्ट बटन पर क्लिक करें और DGT टोकन ऐड कर लें। लिक्विडिटी ऐड करने के लिए आपके ट्रस्ट वॉलेट में बराबर वैल्यू में DGT और BNB होना चाहिए। मैं एक DGT टोकन की लिक्विडिटी डाल रही हूँ। नीचे सप्लाई बटन पर क्लिक करें और आपको डिटेल्स बताएगा कि कितने वैल्यू के आपको पूल टोकन मिलेंगे। कंफर्म सप्लाई पर क्लिक करें और आपको स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कॉल आएगा जिसमें आपको ट्रांजैक्शन को अप्रूव करना है। अप्रूव करने के बाद आपको ट्रांजैक्शन रिसिप्ट का नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब आप बैक बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने जो लिक्विडिटी प्रोवाइड किया है उसका डिटेल्स आ जाएगा। आप कभी भी लिक्विडिटी को रिमूव कर सकते हैं और आपको आपका बैलेंस वापस आ जाएगा।